نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إنا أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا آمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے سب خیریت سے ہوں گے انشاءاللہ تعالی. آج ہم اپنا لیسن شروع سیشن شروع کرتے ہیں سورہ البقرہ آیہ نمبر 124 سے. و اور اس جب ابتلا و اذ ابتلا اس کے روٹ لیٹرز ہیں با لام واؤ. اور جب آزمایا ابراہیمہ ابراہیم علیہ السلام کو ربو رب نے ہو اس کے بی سات کلمات کلمات کے فاتما فا پس اتما پورا کیا ہننا ان کو. یعنی کہ جو ہے کلمات یہ کلمہ کی جمع ہے اور کلمات اور فا اتما تامیمیم اس کے روٹ لیٹرز ہیں. پورا کرنا تمام کرنا ہم اردو میں بھی بولتے ہیں. ہننا کیوں آیا ہے؟ اس لیے کہ کلمات جو ہے یہ فیمنن ہے, تو اس لیے جو روٹ وہ آئے پروناؤن دیٹ از ہننا جو کہ فیمنن ہے. تو جب آزمایا ابراہیم علیہ السلام کو اس کے رب نے چند باتوں کے ساتھ, تو اس نے پورا پورا کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان باتوں کو, یعنی آزمائش میں پورے اترے. قالا فر کہا, کس نے کہا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا انی, بے شک میں. یہ جو یا ہے یہ پروناؤن کی ہے. جا الو بنانے والا ہوں کا تجھ کو, یعنی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو, یہ بھی پروناؤن اٹیچ پروناؤن. لیے اناسی لوگوں کے, لن ناسی لوگوں کے لیے, امامن امام, الف میم میم اس کے روٹ لیٹرز ہیں, یہ سب آپ لوگ جانتے ہیں امام اور امامت. قالا فرمایا, کہا کس نے کہا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا. وا اور من ذریتی, ذریہ جو ہے ذا را را اس کے روٹ لیٹرز ہیں, یا جو ہے یہ پروناؤن ہے اٹیچ پروناؤن. و من ذریتی اور میری اولاد میں سے بھی. قالا فرمایا اللہ تعالیٰ نے, لا نہیں یا نالو نون یا لام اس کے روٹ لیٹرز ہیں, نہیں پہنچے گا عہدی عہد یا میرا. الظالمین یا الظالمین ظالم کی جمع, ظالمین ظالموں کو. کہ جب آزمایا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس کے رب نے چند کلمات سے, تو وہ پورا اترا ان پر. اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک میں بنانے والا ہوں اے ابراہیم آپ کو لوگوں کے امام. اور تو فوراً حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا میری اولاد میں سے بھی. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نہیں ہے میرا یہ وعدہ ظالموں کے ساتھ. یہاں پر ظالم کس کو کہا گیا؟ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرا عہد جو ہے یہ ظالموں کے ساتھ نہیں ہے. تو یہاں پہ آزمائش جو تھی یہ اللہ تعالیٰ نے, ہم نے پیچھے دیکھیں ہمارا جو لیسن, ہم پانچویں رکو سے شروع کر کے ابھی تک پندرہویں رکو تک یا فورٹی یا ففٹینتھ رکو شروع کریں نا پڑھیں سوری. تو اس میں سابقہ امت مسلمہ سے خطاب تھا, بنی اسرائیل کی باتیں تھیں اللہ تعالیٰ نے. اور لاسٹ آیا جو ہم نے ختم کی تھی اس میں بھی یہی میسج تھا کہ یاد کرو اے میرے, اے بنی اسرائیل یاد کرو میری نعمتوں کو جو میں نے تمہیں دی. رائٹ, تو یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قصہ فوراً بنی اسرائیل کے قصے کے بعد لے کر آئے. اس سے کیا مراد ہے؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کون تھے. ابراہیم علیہ السلام عراق میں پیدا ہوئے, بہت شاہی خاندان میں سے تھے. شاہی خاندان سے ان کا بہت اثر رسوخ تھا ان کے فادر کا, اور بہت مطلب کہ اعلیٰ خاندان سے تھے. اور ان کا جو اس وقت بت پرستی کا زمانہ تھا, ان کا جو باپ تھا وہ بت فروش بھی تھا, بت بناتا بھی تھا اور بت فروش بھی تھا, اور ان کا بڑا اثر رسوخ تھا بادشاہ یا شاہی خاندان کے ساتھ. رائٹ, تو جب ان کو جب سمجھ آئی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو
तो फौरन इनको एहसास हुआ कि देखें ये कितने मतलब कि खुद ही हाथों से तराशते हैं बुत और उसी को अपना माबूद बनाते हैं। तो इन पे ये इनको ये बेजार थे अपने इनके इस बिलीफ से। तो इन्होंने अपने बाप को बहुत रोका, जबकि बाप समझता था कि मेरा बेटा अब थोड़ा बड़ा हो गया, मेरी हेल्प करेगा। लेकिन इन्होंने अपने बाप को बहुत समझाना चाहा और समझाया कि आप कैसे इस, हम ये पूरा आगे के साथ आएगा उसमें हम इलैबोरेटिवली पढ़ेंगे इंशाल्लाह ताला। तो इनकी आजमाई, तो उनके बाप ने उनको घर से निकाल दिया। ये थी उनकी सबसे पहली आजमाई, देखी, क्योंकि इंसान जिस चीज से मोहब्बत करता है उसी से आजमाया जाता है। तो बच्चा तो अपने माँ बाप से मोहब्बत करता है, तो उनके बाप ने उनको घर से ही निकाल दिया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी में हम देखते हैं बड़ी उन्होंने भी हिजरतें की। फिर जब उनकी दूसरी आजमाइश हुई, ये भी हम आगे पढ़ेंगे इंशाल्लाह, तो उन्होंने बुतों को तोड़ फोड़ दिया। तो जब ये बात उसके बादशाह तक, वहां के बादशाह तक पहुंची, तो बादशाह ने उनको आग में डालने का हुक्म दे दिया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आग में जाना मंजूर किया, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको वहां से बचाया। फिर ये थी दूसरी आजमाइश। फिर अनदर आजमाइश हुई कि हजरत सारा से उनकी, जो कि उनकी कजन थी, बहुत खूबसूरत थी, उनके साथ उनकी शादी होती है। फिर उनमें से कोई औलाद नहीं थी, बहुत बुढ़ापे में जाके उनको औलाद मिली। तो फिर उसी में, फिर जब ये हिजरत करके जाते हैं, तो एक बादशाह के साथ जब होता है, तो बादशाह इनको बीबी हाजरा जो थी शाही खानदान से थी, शहजादी थी, तो बादशाह ने उनको तोहफे के तौर पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दिया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उनके साथ उनको आजाद करके उनके साथ शादी की। बुढ़ापे में जाके अल्लाह ताला ने उनको हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम जैसा बेटा अता किया। लेकिन फिर अल्लाह ही के हुक्म से उन्होंने अपनी बीवी बीवी हाजरा को और इस्माइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह के हुक्म से मक्का, जो बिल्कुल गैर आबाद वैली थी, वहां पर वादी थी, वहां पर छोड़ दिया, जहां पर कोई खाने पीने का इंतजाम नहीं था। तो ये अल्लाह का हुक्म था, ये उनके नदर आजमाइश थी। फिर उसके बाद अपना आजमाइश हुई कि जब अल्लाह ताला ने सारा जो थी इनकी बीवी, उनसे बुढ़ापे में उनको बेटे की खुशखबरी दी, जबकि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम वाज ओल्डर देन 100 ईयर्स और उनकी बीवी भी मोर देन 80 ईयर्स थी। तो ये भी कुरान पाक में पूरा वाक्य आता है। तो उस वक्त उनको औलाद जैसी औलाद अता की हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम, और फिर और साथ ही पोते की खुशखबरी दी याकूब अलैहिस्सलाम की। और फिर जो है अल्लाह ताला ने तो नबुवत जो थी इनके बेटे इसहाक से और इब्राहिम की इस नस्ल से जो है वो चलती है। फिर 3,000 साल तक वो नबुवत चलती है, बहुत ज्यादा लंबी। सारे अंबिया फिर इन्हीं में से आए। याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे, जो 12 कबीले हम पढ़ते चले आ रहे हैं, जो बनी इसराइल कहलाए। और फिर उन्हीं में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम आए, और बहुत से अंबिया आए। और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा, हजरत हारून, फिर हजरत याहिया, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इस्लाम वॉज द लास्ट प्रॉफिट जो के बनी इसराइल में से आए। तो नबुवत जो थी वो पूरा लगातार सिलसिला टूटा नहीं और इन्हीं में रहा। उधर जो थी मक्का में, जो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को इन्होंने छोड़ा था, तो उनमें मतलब 3,000 साल तक कोई नबुवत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद नहीं थी। फिर अल्लाह ताला ने मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वहां पर मबूस फरमाया मक्का में। तो अब वहां पर जो है वो फिर आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुए। तो बताने का मकसद यह है कि हजरत इब्राहिम के साबिका उम्मत मुस्लिमा बनी इसराइल भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं, और ए मोहम्मद उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, ये भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं। एक और इनकी तीसरी बीवी थी जिनका नाम कतूरा था, उनका बेटा मदियन था और फिर बनी मदियान जो कहलाते हैं। तो उनमें फिर हजरत शुएब अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया, तो हजरत शुएब अलैहिस्सलाम भी इन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ही की नस्ल से हैं। तो अब जो बताने का ये है कि अब जो हम पढ़ते चले जाएंगे आगे, कि अल्लाह ताला ने साबिका उम्मत मुस्लिमा बनी इसराइल से नबुवत, मतलब जो अब नबुवत
शिफ्ट होके हजरत इस्माइल अलैहि सलाम की नबुवत में से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अब हम पढ़ेंगे। अब जो खिताब होगा ये उम्मत मुस्लिमा से होगा। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हर आजमाइश में इब्राहिम अलैहि सलाम पूरे उतरे तो अल्लाह ताला ने उनको इमामत ऐसे नहीं बना दिया, उनकी इतनी कुर्बानियाँ उन्होंने दी तो अल्लाह ताला ने उनको कहा कि मैं आपको इमाम बनाऊंगा, बनाने वाला हूँ तमाम लोगों के लिए। इमाम का हम सबको मतलब पता है कि इमाम का मतलब क्या है कि हम उसको फॉलो करें। तो हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ही फॉलोअर्स हैं तमाम के तमाम लोग, साबिक उम्मत भी और हम भी। ठीक है, फिर अब हम देखते हैं कि अब जो पेशवा जो इमाम बनाने का मतलब भी यही है कि अल्लाह फौरन जब उन्होंने पूछा कि आप मेरी औलाद में से भी, आप अल्लाह ताला से कहा कि आप मेरी औलाद में से भी इमामत बनाएंगे ना इमाम बनाएंगे, तो फौरन अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि मेरा ये अहद जालिमों के साथ नहीं है, मेरा ये अहद रास्तबाजों के साथ है जो अल्लाह पर, अल्लाह की वहदानियत पर यकीन रखेंगे और जो मतलब अल्लाह ताला के साथ शरीक नहीं ठहराएंगे और रोज़े आखिरत पर और अंबिया पर बिलीव करेंगे। क्योंकि देखिए अंबिया साबिक उम्मत भी अंबिया पर बिलीव करती थी, लेकिन जब उन्होंने यहाँ पे जो जालिमीन कहा गया वो क्या किस चीज का जुर्म है, शिर्क करने का जुर्म, तो अल्लाह ताला ने फरमा दिया मेरा वादा उन लोगों जालिमों के साथ नहीं है। फिर हम आगे पढ़ते हैं आयत नंबर 125 में, और इस जब जा अल ना बनाया हमने अल बैता, देखिए अल बैता आया यहाँ पर, तो यहाँ इसका क्या मतलब है, ये प्रॉपर नाउन है इसका, ये आम बैत की बात नहीं हो रही, तो बैतुल्ला मुराद है इससे, कि जब बनाया हमने बैतुल्ला को मसाबतन, मसा वाव बाइस के रूट लेटर्स हैं, यानी कि लौटने की जगह मरकज, लिन नासी लोगों के लिए, वो अमनन और अमन की जगह, व तखेजू और बनाओ, तखेजू यानी कि कमेंड किया जा रहा है कि बनाओ, मिम मकामी मकामी इब्राहिमा इब्राहिम को, मकामी इब्राहिम को मुसल्लन नमाज की जगह, वाहिदना और हमने वादा लिया, इला इब्राहिम व इस्माइला इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम से, अन क्या, अन के तौहिरा के तुम पाक रखोगे, दोनों पाक रखोगे, बैती घर को या मेरे, ली लिए अतौइफीना तवाफ करने वालों के लिए, वा और अल आकिफीना तो वाव फाइज के रूट लेटर्स हैं, तवाफ जो हम करते हैं, वल आकिफीना एतकाफ करने वालों के लिए, आयन काफ फा, वा और रुक काइस सुजूद रुकू और सजदा करने वालों के लिए। तो यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि और हमने बैतुल्ला बना दिया अमन की जगह को, क्योंकि बैतुल्ला मक्का में है, तो अल्लाह ताला ने उसको मक्का को मरकज बना दिया लोगों के लिए, और फिर हुक्म दिया कि आप इसको मकामे इब्राहिम को जाय नमाज की जगह बनाओ, नमाज पढ़ने की जगह बनाओ। अच्छा, एक और बात मैं पीछे बताना भूल गई पिछली आयत के साथ, कि जब अल्लाह ताला ने ये फरमा दिया ना कि मेरा वादा जालिमों के साथ नहीं है, तो इससे एक और ये इन जो हमने पढ़ कर आए पीछे कि बनी इसराइल के लोग क्या कहते थे, क्योंकि कि हम तो बख्शे बख्शाए हैं क्योंकि हम अंबिया की औलाद में से हैं, तो हमें तो आखरत का अजाब छुएगा नहीं, अगर छुआ भी तो बहुत थोड़ी देर। तो अल्लाह ताला ने उनके इस बिलीफ के भी रद्द कर दिया ये कहकर कि मेरा वादा जालिमों के साथ नहीं है। ठीक है, अच्छा सर, अब मैं वापस इस आयत की तरफ आते हैं कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हमने बैतुल्ला को अमन की जगह बना दिया मक्का को, और हुक्म दे रहे हैं अल्लाह ताला के मकाम इब्राहिम को और इसको नमाज की जगह बनाओ, और तीसरा कि इस घर को वादा लिया कि मेरे घर को बैतुल्ला को पाक साफ रखोगे, और रुकू करने वालों के लिए और एतकाफ करने वालों के लिए और सजदा करने वाले तवाफ करने सब सब के लिए, राइट। इससे ये भी बात पता चलती है कि एतकाफ भी मस्जिदों ही में किया जाता है। तो इससे ये जो अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि
मुसल्ला क्यों फरमाया? मुसल्ला की रूट लेटर्स हैं स्वाद लाम वाओ या स्वाद लाम या। मकामी इब्राहिम की फजीलत इस आयत से पता चलती है कि मकामी इब्राहिम की क्या फजीलत है। मकामी इब्राहिम वो पत्थर था जिस पर खड़े होकर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इसको खड़ा किया, इसकी बुनियादें उठाई। तो वो पत्थर जैसे हजरत अस्वद जो है ये जन्नत से लाया गया पत्थर है, इसी तरह ये पत्थर भी जन्नत से लाया गया पत्थर है जिस पे खड़े होकर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने खाने काबा की बुनियादें उठाई। और ये जो है इसकी खसूसियत ये है कि जन्नत से लाया गया, तो ये जैसे जैसे बुनियादें ऊपर होती जा रही थी तो हजरत इब्राहिम ये पत्थर भी खुद ब खुद ऊपर होता जाता था। तो और अब फिर उस वक्त से जो है ना इसको हम देखते हैं, आप सब लोगों ने जो जा चुके हैं वो देखा होगा कि इसको एनक्लोज कर दिया गया है। इस पत्थर पे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के निशान कदमों के निशानात हैं और उसको महफूज कर लिया गया है जाली लगाकर गोल्डन कर। और वहां पर जब हम तवाफ सब लोग तवाफ कर लेते हैं तो फिर यहाँ पर आकर दो रकत नमाज अदा की जाती है जो यहाँ पर हुक्म दिया गया, ठीक है। और इससे ये भी बात पता चलती है हजरत अनस से, इससे मुझे ये बात बड़ी अच्छी लगी कि मैं आप सर शेयर कर रही हूँ कि हजरत अनस से रिवायत है कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु कहा करते थे कि तीन बातों में मेरी राय अल्लाह के इल्म के मुवाफिक हो गई, जिनमें से एक ये थी कि मैंने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या अच्छा हो अगर आप मकामे इब्राहिम को नमाज की जगह करार दे दें। तो अल्लाह ताला ने इस यहाँ पर ये आयत नाजिल फरमा दी कि इसको मुसल्ले की जगह बना लो, नमाज की जगह बना लो मकामे इब्राहिम को। ये भी बात पता चलती है कि देखिए अल्लाह ये हुक्म है कि मस्जिदों को और बैतुल्लाह को खास तौर पर और तमाम मस्जिदों को साफ सुथरा रखा जाए फिजिकल भी। हम पीछे भी पढ़ कर आए हैं ये बातें, हमने डिस्क्राइब की थी कि तवाफ तो खैर बैतुल्लाह में ही होता है और कि जो है इसको फिजिकली भी नीट क्लीन रखना मस्ट है और इसको बातिनी सफाई भी ज़रूरी है कि यहाँ पर कोई मुशरिक आकर अल्लाह के अलावा किसी और लोगों को ना पुकारने लग जाए तो इस चीज़ से भी इसको पाक साफ रखो, ये अहद लिया गया था। तो ज़ाहरी सफाई भी है और बातिनी सफाई भी, इससे मुराद यही होगी। फिर हम याद कर लेते हैं कि याद है कुछ हदीस हम शेयर करते हैं कि एक बदवी शख्स था जिसने आकर मस्जिद नबवी में जो है पेशाब कर दिया था दीवार पर, तो फौरन जब सहाबा ने उसको मना रोकना चाहा तो हजरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप इसको फारिग होने दो। जब वो फारिग हुआ तो आपने सहाबा से कहा कि आप यहाँ पर जाकर पानी बहा दो, इसको सफाई कर दो। और फिर उस को बदवी शख्स को समझाया कि मस्जिदें अल्लाह का घर होती हैं, यहाँ पर अल्लाह का जिक्र किया जाता है, इनको साफ सुथरा रखना है। ये था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज, कितनी खूबसूरती से लोगों को समझाते थे। फिर ये भी फरमाया कि हम देखते हैं कि कोई लहसुन या प्याज या कोई बदबू वाली चीज खाकर बगैर अपने माउथ रिंस किए हुए जो है मस्जिद में ना आए ताकि वो दूसरे नमाजियों को उससे दूसरे नमाजी उनसे बॉदर ना हो, ठीक है, स्मेल ना आए उनको मस्जिदों में, खलल नमाज में खलल ना आए। और फिर ये भी फरमाया कि मस्जिदों में आवाज़ों को बुलंद नहीं किया जाना चाहिए। और फिर बाकी हम इसके अलावा भी हमने पीछे भी बातें सुन ली हैं। देखिए फिर हमने ये भी देखा था कि क्या डिसिप्लिन हमें नज़र आता है कि जो हमने पिछले दफ़ा बताया था इट वॉज यू नो बड़ी मतलब इंसान बहुत लर्निंग पॉइंट होता है कि जैसे जब मैं हज पे गई थी मुझे ये सबसे ज़्यादा चीज़ पसंद आई थी कि जैसी अजान हुई तमाम लोग डिसिप्लिन करते हुए जमात में खड़े हो जाते हैं और तमाम कोई कहाँ से आया है कोई कहाँ से आया है, तो यूनिटी जो नज़र आती है ना वो वहाँ पर नज़र आती है। वैसे तो हर मस्जिद में भी हमें यहाँ नज़र आता है अल्हम्दुलिल्लाह। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि आगे हम देखते हैं कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं आयत नंबर 126 वा और इस जब काला कहा इब्राहिमो इब्राहिम ने रब्बी ए मेरे रब अजअल रब्बिजअल बना दे हाजा इस बलदन शहर को आमिनन यानी मक्का शहर को आमिनन अमन की जगह अमन वर्ज़ुक और रिज़्क अता फरमा अहला रहने वालों को हु इसके यानी कि शहर के रहने वालों के लिए रिज़्क अता फरमा क्योंकि वहाँ कोई बंदोबस्त नहीं था
मिनत समराती, फलों से मन जो उसके लिए जो आमना ईमान लाए मिनहुम उनमें से बिल्लाही अल्लाह पर वल यौमिल आखिर और आखिरत के दिन पर। कौला फरमाया अल्लाह ताला ने व मन कफरा और जो कोई कुफ्र करेगा फउमत्तेउहू फा पस उ मैं मत्तेउ मैं मता फायदा दूंगा हूँ उसे पलीलन थोड़ा सुम्मा फिर अत्तरुहू मैं मजबूर करूंगा उसको या घसीटूंगा उसको इला इला तरफ अजाब नार अजाब आग के अजाब की तरफ व बिसल मसीर और बहुत ही बुरा है लौटने की जगह। यहाँ पे देखिए बड़ी खूबसूरत बात है कि जब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब अल्लाह ताला ने उनको इमाम बनाया तो अल्लाह हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ मेरे रब तू इस शहर को यानी मक्का शहर को अमन की जगह बना दे और यहाँ पर बहुत सारे फलों वाले फल अता फरमा और यहाँ के रहने वालों के लिए रिस्क अता फरमा और कहा कि उन लोगों के लिए जो अल्लाह तुझ पर ईमान लाए और रोज़े आखरत पर ईमान लाए। क्यों? क्योंकि उनको पहले जब हज़रत इब्राहिम ने कहा था कि क्या मेरी ज़ुर्रियत में से भी इमाम होगा तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया था कि नहीं जालिमों से मेरा यह वादा नहीं है, तो उन्होंने उसी बात को रखते हुए फरमाया कि उन लोगों के लिए रिस्क अता फरमा जो रोज़े आखरत जो तुझ पर ईमान लाए और रोज़े आखरत पर ईमान लाए। पर यहाँ पर अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि मेरा रिस्क देने का वादा जो है ये सबके लिए है, चाहे कोई कुफर भी करेगा तो मैंने उसको भी रिस्क देना है, दुनिया का फायदा उसको भी थोड़ा देना है, लेकिन फिर अजाब जो है उसका मैं उसको घसीटूंगा जहन्नुम की तरफ जो कि बहुत बुरा ठिकाना है। ठीक है, फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वह और इस जब यरफाउ रफा के हम पहले भी पढ़ चुके हैं ये लफ्ज रफा बुलंद किया इब्राहिम इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल कवाइदा कवायद बुनियादें कायदा की जमा कवायद बुनियादों को जब वो उठा रहे थे यानी कि रेस कर रहे थे मिनल बैती बैतुल्ला से व इस्माइल और असद इस्माइल अस्सलाम उनके बेटे रब्बना वो दुआ कर रहे थे ए हमारे रब तकब्बल मिन्ना तकब्बल कबूल फरमा ले मिन्ना हमसे इन्नका बेशक तू अंता तू ही है अस्समीउल अलीम सब कुछ सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला। जब तो इससे ये बात पता चलती है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम वाज नॉट द बानी ऑफ खाने काबा, खाने काबा को पहले भी कस्तलानी जो है उसमें उन्होंने कस्तलानी रहीमुल्लाह ने कहा कि काबा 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 10 बार तामीर हुआ। कवायद लफ्ज इस बात को इंडिकेट करता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पहले से बुनियादें मौजूद थी, खाने काबा तो मौजूद था, उसकी बुनियादें दोबारा उठाई। तो इससे क्या पता चलता है कि कस्तलानी रहीमुल्लाह कहते हैं कि खाने काबा को 10 बार तामीर किया गया। सबसे पहले इसको फरिश्तों ने बनाया, दूसरी बात हजरत इब्राहिम हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने बनाया, उनकी उम्र 1000 साल थी। तीसरी बार हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे शीफ ने बनाया। चौथी जो कि फिर तूफान नूह में बह गया, फिर चौथी बार हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बनाया। पांचवी दफा इसको कौम आलका ने बनाया। सिक्स टाइम जो है इसको कबीला जुरहम ने बनाया। सेवेंथ टाइम कुसई बिन कलाब जो के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्दे अमजद हैं उन्होंने तामीर किया। आठवीं बार इसको कुरैश ने जब सैलाब आ गया था रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत से पहले तो उनके पास इतनी इनफ मनी नहीं थी तो उन्होंने हतीम का एरिया छोड़ दिया था, तो हतीम इज ऑल्सो इंक्लूडेड इन खाना काबा। नवी बार इसको अब्दुल्ला बिन जुबैर रदियल्लाहु अन्हु ने अपने खिलाफत में बनाया। दसवीं बार हजाज बिन यूसुफ ने इसको तामीर किया और आज तक भी वो वैसा ही है और इसकी रेनोवेशंस वक्तन फवक्तन होती रहती हैं। अब तो आले सऊद ने की खिदमात हैं जो वो पेश करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हजरत इब्राहिम और इनके बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम दोनों जो थे वो इनकी बुनियादों को उठाते जा रहे थे और साथ साथ दुआएं मांग रहे थे कि या अल्लाह तू हमसे ये काम कबूल फरमा ले, बेशक तू सब कुछ सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला है। रब्बना ए हमारे रब वज अल ना और बना दे हमें मुस्लिमैनी
मुस्लिम मैनी क्यों आया है, मुस्लिम मीना क्यों नहीं आया, क्योंकि मुस्लिम मैना मुस्लिम मैनी तस्निया है। और यहाँ पर तस्निया की बात क्यों हो रही है, क्योंकि हजरत इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम दोनों की बात हो रही है ना, तो दो लोगों के लिए यहाँ पर मुस्लिम मैनी आया मुस्लिम मीना की बजाय। ये ग्रामेटिक पॉइंट था जो मैंने बताया आपको कि रबना बना दे, हमारे रब बना दे हमें फरमा बरदार लका तेरे, वमिन जुर्रियतीना और हमारी औलाद में से उम्मतन एक उम्मत एक जमात मुस्लिमतन लका जो कि फरमा बरदार हो तेरी, व अरिना और दिखा हमें मनासिकना इसके मनासिक इबादत, मनासिक किसको कहते हैं, हज करने का तरीका, उसके उम्रा करने के तरीके और उसकी इबादत के तरीके, कुर्बानी के अहकाम, ये सब इसमें आ जाते हैं मनासिक में। जो हम जब हम हज पे जाते हैं तो हम कहते हैं ना मनासिक के हज अदा करना है, तो ये इसी से है। वतुब और कबूल फरमा अलैना हमसे, इन्नका बेशक तू अंता तू ही है अत्तवाबु खूब तौबा कबूल फरमाने वाला, अर्रहीम बहुत मेहरबान बहुत रहम करने वाला। देखिए जो मतलब अंबिया और रसूल ये तो बहुत मासूम होते हैं, इनसे तो कोई खता की गुंजाइश नहीं होती, लेकिन कि छोटी सी भी गफलत जो है वो गुनाह समझी जाती है। इसीलिए अंबिया कराम आम लोगों से बहुत ज्यादा तौबा करते हुए हम पढ़ते हैं, राइट, क्यों वो बहुत तौबा करते थे। तो यहाँ पर अहले जो क्या फरमाया कि ऐ हमारे रब हमारे लिए हमें अपना फरमा बना दे और हमारी औलाद को भी अपना फरमा बरदार बना दे और हमें सारे वो तरीके सिखा दे कि हम कैसे तेरी इबादत करें, और फरमाया कि बेशक बस हमारी तौबा कबूल फरमा ले और हमारे हम पे रहम फरमा। फिर अल्लाह ता फिर और दुआ क्या मांगी, रब्बना ऐ हमारे रब, वबअस और मबूस फरमा या भेज दे फीहिम इनमें यानी कि मक्का वालों में ही रसूलन एक रसूल। देखिए यहाँ पे रसूलन आया है जो कि तन्वीन है कॉमन नाउन है, तो एक रसूल मिनहुम उन्हीं में से यानी हमारे रब इन्हीं में मक्का ही में एक रसूल मबूस फरमा इन्हीं में से, यतलू वो तिलावत करे अलैहिम अला ऊपर हिम उनके आयाती आयात को का तेरी, वा और यु अल्लीमु वो सिखाए हम उन्हें अल किताबा किताब यानी कि कुरान, वा और अल हिकमता और हिकमत सिखाए, व यु जक्की हिम और तस्किया करे उनका, इन्नका बेशक तू अंतल तू ही है अल अजीज बड़ा गालिब बहुत जबरदस्त अल हकीम बहुत हिकमत वाला। तो उन्होंने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ही दुआ मांगी कि इन्हीं में से एक रसूल भेज दे, एक रसूल मबूस फरमा दे और वो क्या करे कि वो तेरी आयात इनको तिलावत करके सुनाए सिखाए और इनको तेरी किताब सिखाए और हिकमत सिखाए इनको और इनका तज़किया करे, क्योंकि तू ही सब गालिब है तू ही हिकमत वाला है तू ही सब कुछ जानने वाला है। तो उनकी ये दुआ थी। तो इसमें हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ जो थी अल्लाह ताला ने कबूल फरमाई और उनमें आखिरी जमा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस फरमाया। इसीलिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ हूँ। अच्छा फिर ये कहे कि हिकमत का क्या मतलब, हिकमत कहते हैं समझ बूझ को और फिर दानाई को। तो एक होती है हिकमत इल्मी एक होती है हिकमत अमली। तो समझ जो है ये हिकमत अमली है कि हिकमत इल्मी है कि जब किसी को इल्म आता है उसको समझ आती है, और हिकमत अमली जो है ना वो दानाई है कि इंसान में हिकमत आती है कि वो दाना किस होकर बात को समझता है और उस तरह वो फिर करता है। तो हजरत कि इमाम शाफई रहीमुल्लाह कहते हैं कुरान मजीद में जहाँ पर भी अल किताब के साथ हिकमत का लफ्ज आया है तो इससे मुराद सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और उनके इस कौल की तायद एक हदीस से भी होती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे बाद कोई शख्स गरूर से ये ना कहे कि मैंने ये बात कुरान में नहीं पाई, कि मैं इस बात का हुक्म कुरान में नहीं पाता, क्यों इससे क्या मुराद, और ये भी ना कहे कि तो फिर फरमाया खूब सुन लो
मुझे ये किताब यानी कि कुरान पाक भी दिया गया है और इसकी मिसल इतना और कुछ और भी। तो इससे क्या मुराद है कि सुन्नत और हदीस भी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ही के हुक्म से सिखाई जाती थी, जो भी इल्म उनको दिया जाता था। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको तिर्मिजी, अबू दाऊद वगैरह में बयान हुई है ये। तो इससे क्या पता चलता है कि और फिर अल्लाह ताला ने कुरान में खुद भी फरमा दिया कि मा अताकुम रसूल फखुजूहु व मा नहाकुम अन्हु फंतहु। तो यानी कि जो चीज़ तुम्हें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दें उसे मजबूती से पकड़ लो और जिस चीज़ से वो तुम्हें रोके वो तुम रुक जाओ। तो इससे क्या मुराद पता चली कि सुन्नत की इत्तबा करना वाजिब है और इस सुन्नत का इनकार करना कुफर है। तो तज़किए नफ्स क्या है? ये है हिकमत। तज़किए नफ्स क्या है कि पाकीज़ा बनाए, नफ्स को पाकीज़ा बनाए। किस चीज़ से? कि इखलाक से संवारना, पाकीज़ा करना, पाक साफ करना, बुरी बातों को दिमाग और दिल से निकालना, अपने इखलाक को बुलंद करना, इखलाकियात सिखाना। एक जो है क्योंकि वो उस पर हसना है उनके बार उनकी तो इखलाक आदत और माशरत इकॉनमी आपका क्या नाम है पॉलिटिक्स हर चीज़ को अल्लाह ताला ने अल्लाह ताला के हुक्म से रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को तज़किए नफ्स किया। तो जो और इसकी इसकी जिम्मेदारी के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा की तबीयत की। ऐसी तो नहीं था ना कि सहाबा कराम जो थे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक हुक्म पर एक इशारे पर वो अपनी जानें कुर्बान कर दे। तो ये तरबियत थी ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो ये था तज़किए नफ्स। अगर किसी शख्स का तज़किए नफ्स हो जाए ना तो वो बेहतरीन शख्स हो जाएगा, क्योंकि उसको समझ आ जाएगी कि मुझे मुझे कहाँ पर क्या करना है, मेरी क्या ड्यूटीज़ हैं, मेरी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। और इसकी बेस्ट एग्जांपल मैं छोटी सी देती हूँ। वैसे तो बहुत ज़्यादा एग्जांपल्स हैं कुरान मतलब हमारी सीरत में जो हमें मिलती हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे तज़किया किया लोगों के नफ्स का। और तो अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह अन्हु जो साबिकून अव्वलून में से हैं, तो एक दफ़ा उन्होंने हज़रत बिलाल को काली माँ का बेटा कह दिया। फौरन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्त गिरफ्त फरमाते हुए फरमाया कि ऐ अबू ज़र, क्या तू ऐसा शख्स है कि अभी तक जिसमें जाहिलियत का असर मौजूद है? तो ये था रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका समझाने का और तज़किया करने का। तो और इसी की तज़किया ऐसा तज़किया किया कि सहाबा के दिलों में अल्लाह की मोहब्बत और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और आखरत की तलब के अलावा कोई और चीज़ बाकी नहीं रही थी। तो ये था तज़किया जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। और ये सब जो था हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ थी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ हूँ, जो यहाँ पर हम देखते हैं कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ फरमा रहे हैं। तो आज हम अपना सेशन इधर ख़त्म करते हैं। इंशाल्लाह ताला आगे फिर इसी का कंटिन्यूएशन है इंशाअल्लाह ताला। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून वसलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك امين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته।